मैम यहाँ नहीं देता मैडम सामने यहाँ मैडम यहाँ ईशा मैम यहाँ पे मैम स्विंग वो भी चीरे तेरे को खबर हो गया थैंक यू मैम साथ में कर देना साथ में हाँ भाई एक मिनट आ जाए एक मिनट अजय हो गया या मैम लो मैम लो यस वीडियो हो गया क्या मैं 2 मिनट तो दे थैंक यू मैडम मैडम प्लीज कम क्लोज थोड़ा मैं क्लोज एक साथ में हेलो सर मैम मार यार लो क्या सर मैम सामने एकदम सामने बाय बाय थैंक यू सर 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 बाय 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 सर मैम बाय बाय सर यार सामने I'm very excited to watch the film. I've heard really great things about Naman and I'm a huge fan of Prithviraj and like, of course of Isha Talwar as well and I'm really looking forward to the job they've done in the film. सी एक्चुअली मलयालम सिनेमा बहुत एडवांस्ड है और जैसे स्टोरीज वहाँ से आती हैं हम सब हिंदी में वो सिनेमा को देख के सोचते हैं कभी कभी सोचते हैं कि वी शुड बी मेकिंग मूवीज लाइक दैट इज़ वेल द डेप्थ ऑफ देयर स्टोरी टेलिंग द क्वालिटी ऑफ द एक्टिंग द क्वालिटी ऑफ द फिल्म मेकिंग इज़ रियली रियली सुपर्ब सो वेन एवर देर इज़ अ मलयालम फिल्म देर आर दैट यू नो देर इज़ अ लॉट ऑफ टॉक अबाउट आई ट्राई टू मेक इट अ पॉइंट टू वॉच इट बिकॉज आई लर्न अ लॉट फ्रॉम वॉचिंग वॉट देर डूइंग इन मलयालम सिनेमा राइट नाउ सर इस स्क्रिप्ट पे क्या खास बात लगी कि आपको इस फिल्म को चूज किए लेकर प्रोड्यूस किए मैंने इस फिल्म को प्रोड्यूस नहीं किया है मैं बस आके फिल्म देख रहा हूँ एक्चुअली बहुत सारी फिल्में हैं देयर इज अ फिल्म कॉल्ड बैंगलोर डेज विच आई फाइंड इज अ फैबुलस फिल्म आई थिंक बैंगलोर डेज डिजर्व्स अ रीमेक इन हिंदी एंड आई डू होप इट हैपेंस वन डे Have you brought the rights of the movie? No, I haven't. I'm just a big fan of the film. Okay. What kind of influence has regional cinema had in Bollywood? Honestly, I think regional cinema is a very broad term. I think Malayalam cinema in particular is superb. And the quality of the filmmaking that's really coming out of there, the quality of the directors, the actors, is really incredible. And a lot of us in Hindi really look at Malayalam cinema very often and try to see what they're doing because they really are at the cutting edge of filmmaking today in the country. Do you see more Malayalam actors and South Indians making their mark in Bollywood, like Bollywood made his mark in Bollywood recently, but what about others? I hope much more of that happens because I think, you know, for example, Dulkar is a spectacular actor. He's a superb actor. The charm, the quality of his acting, his talent is just incredible. And I hope that he does very, very well in Hindi as well so that, you know, a pan-Indian audience gets to watch Dulkar. Okay. What's happening with Salman? We should be starting quite soon.
it's on, right? Because there are news coming. I prefer to make an official announcement. But all on track. But a word on Shah Rukh, why Shah Rukh? I wouldn't like to get into specifics at this point of time. We'll be making an official announcement. Okay, but is it very difficult to produce a biopic, so to speak? Not really. I think producing any film is never easy, because there are always different considerations when it comes to different movies. Biopics, of course, because you have to be true to the life of the person. You can't take creative liberties and start making something else completely. But I think it also gives you a chance to be able to tell a true story of heroism. You know, there are lots of unsung heroes that we haven't made movies about who deserve a biopic on them. So I think that there are so many heroes in India other than those in sports and in politics and in cinema, that we should look at lots of inspirations when it comes to the sort of movies that we do. What do you think about this trend where you see a flurry of biopics being made, all personalities from different walks of life? Is that a good thing to... You know, I think it's always going to be about the quality of the film. So regardless of whether it's a biopic or a horror film or a comedy or an action, if it's a good film, it's going to run. So I don't think it's about a trend of biopics. Yes, there have been many successful ones in the recent past, and very often people tend to gravitate to therefore making those films much more. Okay, finally, do you think a superstar can be easily molded to play a biopic, or so? How do you think? I think a superstar actor can be, yes. You have one. Thank you, sir. Thank you. Actually, I've done a little bit of work down south, and I'm really happy. For the first time, I'm bringing a film to, you know, my city. I am from Bombay, but I do a lot of Malayalam work. So, sabne pucha subtitles hai ki nahi? Subtitles hai ki nahi? So, alag lag raha hai, and it's nice to have your friends around, friends, family, everybody, you know. देखने आया तो अच्छा लगा। Actually, film एक हफ्ते पहले release हो गई है, तो हाँ जी, release हो गई है, अच्छे reviews मिल रहे हैं, तो वो सब थोड़ा बहुत तो जानते ही हैं। मेरे दोस्त काफी shady हैं जो यहाँ खड़े हैं, please leave। ये बस ये इसीलिए आए हैं यहाँ। So reviews अच्छे हैं and अभी देखते हैं subtitles के साथ कितना क्या। मलयालम इंडस्ट्री एक्चुअली मैंने अपना डेब्यू 2012 में किया था एंड वो बहुत बड़ी ब्लॉकबस्टर थी तत्तेतिन मरियत उसके बाद ना इतने खास रोल्स नहीं आ रहे थे एंड फाइनली इस फिल्म के साथ ऐसे लग रहा है कि यू नो देयर वाज अ सब्सटेंशियल रोल एंड कुछ करने को मिला तो इट वाज नाइस इट वाज रियली गुड जी रीजनल सिनेमा इज रियली द वे फॉरवर्ड बिकॉज उन पे प्रेशर कम होता है फिल्म बनाने का यू नो आई मीन फिल्म बनाने का प्रेशर तो होता है बट जैसे ऑडियंस कम होती है तो वो छोटे बजट में भी बनाते हैं एंड बहुत अच्छी कहानियाँ बोलते हैं जो यूजुअली आप बड़े स्केल में थोड़ा खो जाते हैं कहानी के मामले में तो आई थिंक रीजनल सिनेमा इज रियली द वे फॉरवर्ड मराठी देखिए आप मलयालम देखिए मलयालम तो हमेशा से अब मराठी बंगाली भोजपुरी यू नेम इट एंड हर जगह हिमाचल में भी अब फिल्म बन रही है मैंने सुना So I think regional is really the way forward. जी मलयालम मैं पंजाबी हूँ लेकिन मैं ज़्यादा मलयालम बोलती हूँ तो मैं इतनी कंफर्टेबल हूँ बॉलीवुड में कालाकांडी की थी ऑफकोर्स वो हाँ जी वो कालाकांडी की थी फिर उसके बाद अभी कामयाब आ रही है वो दृश्यम के साथ है अभी बुसान फिल्म फेस्टिवल में जा रही है संजय मिश्रा जी हैं उसके अंदर और एक दो चीज़ें और साइन की है जो अब शूट होने वाली है नहीं वो बहुत इट्स वेरी वेरी स्वीट ऑफ हिम टू कम मेरी उनसे काफ़ी बार ऐसी स्क्रीनिंग्स वगैरह पे मुलाकात हुई है और बातें हुई हैं तो अच्छा लगा वो आए हैं आज हाँ जी सर जी के मेरा थोड़ा सा ना मेरा जी के थोड़ा सा ऑफ है जी बिल्कुल हम हमेशा चाहते हैं कि हिंदुस्तान बहुत सारे मेडल्स लाए बहुत और उनको सपोर्ट भी करना चाहिए स्पोर्ट्समैन को उन्हें फैसिलिटीज़ भी देनी चाहिए ताकि वो ला पाएँ और मेडल्स सिर्फ गुड लक बोल के तो कुछ नहीं होता उनको फुल सपोर्ट देना चाहिए स्पोर्ट्स थोड़ा हमारी कंट्री में हम ज़्यादा साथ नहीं देते हैं एंड आई थिंक देना चाहिए और शुक्रिया मैं बहुत एक्साइटेड हूँ ईशा इज़ अ वेरी क्लोज फ्रेंड ऑफ माइंड एंड आई हैव सीन अ वर्क ओवर द ईयर्स एज में तो ऐसे लगता है कि हर वक्त जब टी वी ऑन करे तो उसका ही खूबसूरत चेहरा रहता है हमारे सामने बट शी इज़ ऑल्सो वेरी गुड फिल्म एक्टर And I've heard that this film Ranam is doing very, very well down south, and I'm really excited to watch this today with my friends. So, आज regional cinema बहुत आगे बढ़ चुका है, मराठी हो, south हो, मलयालम हो, तेलुगू, उसको आप किस तरह देखते हैं? मुझे लगता है कि regional cinema है ये हमारी film मतलब
देश के कल्चर की असली ताकत है, जो देश का कल्चर रिप्रेजेंट करती है, और जो एक्सपेरिमेंट्स आजकल रीजनल सिनेमा में हो रहे हैं उस हिसाब से बॉलीवुड में थोड़े कम एक्सपेरिमेंट्स हो रहे हैं, बट आई एम हैप्पी कि रीजनल सिनेमा आगे बढ़ रहा है। रीजनल सिनेमा की ताकत और बढ़नी चाहिए, रीजनल सिनेमा के बजट्स और बढ़ने चाहिए, ताकि हम और एक से बढ़कर एक सब्जेक्ट हैंडल कर सकें। कोई खास वजह होती है कि रीजनल सिनेमा आगे जा रहा है, उसके लिए कोई खास वजह है या? मुझे लगता है कि लोगों को अपनी भाषा में जो अपने आसपास का कल्चर है, जो ट्रूथ है हमारी सोसाइटी का, वो देखने में ज़्यादा रुचि है आजकल। इसलिए मुझे लगता है कि ऐसे सब्जेक्ट्स रीजनल सिनेमा में ज़्यादा हैंडल किए जाते हैं। दैट इज़ वाई रीजनल सिनेमा इज़ रियली डूइंग वेरी वेल। आई वुड रियली लाइक टू विश ईशा ऑल द बेस्ट, एंड डेफिनेटली दिस फिल्म इज डूइंग वेल इन केरला, बट आई विश उसके एक के बाद एक ऐसी फिल्में आती रहे और ऐसे ही अलग सब्जेक्ट्स वो हैंडल करती रहे, एंड शी इज़ अ वर्सेटाइल एक्ट्रेस, सो आई वुड लाइक टू सी हर इन अ लॉट ऑफ डिफरेंट रोल्स। थैंक यू सो मच। थैंक यू। Thank you, sir. Thank you.